Hello everyone, how are you? I hope you guys are fine. And guys, today we are not going to discuss about process. Yes, today I'll speak about connector. कनेक्टर, क्या आपने कभी कनेक्टर के बारे में सुना है? अगर सुना है तो दोबारा सुने, और अगर नहीं सुना है तो जरूर सुनिए। कनेक्टर कहते किसे हैं? कनेक्टर को हम कंजक्टिव वर्ड्स भी कहते हैं। तो ये कनेक्टर है क्या? कनेक्टर एक ऐसा वर्ड होता है जो एक तरह के सेंटेंस को जोड़ने का काम करता है, जो सिमिलर दो तरह के सेंटेंस को एक में जोड़ता है। तो आज हम सीखेंगे ऐसे ही कुछ कनेक्टर्स के बारे में। आपको ऐसे ही कुछ कनेक्टर्स मैं आज बताने चाह रहा हूं इस वीडियो में, जिसे आप यूज कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वो कनेक्टर्स क्या हैं। फर्दर आगे, फर्दर मोर और भी, मोर ओवर ज़्यादातर, इन एडिशन इसके साथ साथ, एडिशनली इसके अलावा, देन बाद में, ऑल्सो भी, टू बहुत ज़्यादा, बिसाइड्स इसके अलावा, अगेन दोबारा, इक्वली इम्पॉर्टेंट उतना ही ज़रूरी, देयर वहाँ, हेयर यहाँ, बियॉन्ड बाहर, नियर बाय नज़दीक, नेक्स्ट टू के सामने, एट द पॉइंट वहीं पर, अपोजिट टू के उल्टा, एडजेसेंट टू सटा हुआ, ऑन द अदर साइड दूसरी तरफ, इन द फ्रंट के आगे, इन द बैक के पीछे। हाउएवर जैसे भी, नेवरदलेस फिर भी, ऑन द अदर हैंड दूसरी ओर, ऑन द कॉन्ट्रे इसके विपरीत, इवन सो फिर भी, कन्वर्सली इसके विपरीत, नंदलेस फिर भी, एट द सेम पॉइंट उसी वक्त, इंस्टेड बजाय, दो हालांकि, अदरवाइज वरना, अल्टरनेटिवली वैकल्पिक रूप से। इन शॉर्ट संक्षेप में, ऑन द होल कुल मिलाकर, टू बी श्योर यकीनन, इन ब्रीफ विस्तार में, इन जनरल आमतौर पर, इन सम कुल मिलाकर, आफ्टर ऑल आखिरकार, इट सीम्स ऐसा लगता है, क्लियरली जाहिर तौर पर, एनीवे वैसा भी, ऑन द अदर वर्ड दूसरी भाषा में। एट द टाइम उसी समय पर, thereafter फिर, subsequently बाद में, eventually अंत में, currently अभी, immediately जल्दी, presently अभी, finally आखिरकार, in the past पहले, at last आखिर में, meanwhile इस दौरान। such as जैसा कि, for example उदाहरण के लिए, that is मतलब, for instance उदाहरण के लिए, an instance of this वक्त की एक मिसाल, specifically ख़ास तौर पर, for one thing एक चीज़ के लिए, in particular विशेष रूप से, as revealed by जैसा बताया गया, illustrated by उदाहरण दिया गया, this can be seen in इसमें देखा जा सकता है। Similarly उसी प्रकार, comparable तुलनीय, in the same way उसी तरह से, equally समान रूप से, likewise वैसा ही, as with साथ ही, as good as इतना ही अच्छा की, as bad as इतना बुरा की। Consequently नतीजे में, so इसलिए, then फिर, accordingly इसके मुताबिक, therefore इसलिए, as a result नतीजे के रूप में, hence लिहाजा, in consequence परिणाम स्वरूप, thus इसी प्रकार, thereupon इसके बाद।